मैच्योरिटी इज़ रियलाइजिंग दैट घर का खाना इज़ नॉट बोरिंग, इट्स ब्लेसिंग। तो आज था मेरा डे ऑफ, तो इसीलिए मैंने ऑर्डर किया ज़ोमैटो से बंगाली चिकन थाली। तो चलिए देखते हैं इसमें क्या क्या मिलता है। तो इसमें मुझे मिल गया था राइस, कुमड़ो तड़कारी, दाल, नॉलेर गुड़े मिष्टी एंड चिकन। तो मैं घर जैसा वाइब लाना चाहती थी, इसीलिए मैंने इस कटोरे पे नहीं खा के मैं अपने थाली में सर्विंग किया। तो देखिए इसका जो चिकन था, चिकन का पीस भी बहुत अच्छा था, दाल भी बहुत अच्छा था। तो टेस्ट तो ए क्लास था एंड इसके साथ मैंने नमक भी लिया क्योंकि मैं घर वाला फीलिंग्स लाना चाहती थी। तो लास्ट में मैंने